बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अंडा बॉयल करने लगी हूँ। ये है तो बिल्कुल आम सी चीज़, लेकिन कभी अंडा बहुत सख्त हो जाता है, कभी बहुत नरम रह जाता है। तो आज मैं अंडा बॉयल आपको करके दिखाने लगी हूँ। ये एक अंडा ले लिया और ये पानी जिसमें मैंने अंडा धो के रख लिया, ये पानी में डालने लगी हूँ जिसमें ये डूब जाए। और ये 1 चम्मच नमक। ज़्यादा अंडे बनाने हैं तो मेथड यही है कि अंडे 1 चम्मच नमक का डाल लिया और अंडा डूबना चाहिए इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये मैं ऊपर चूल्हे के ऊपर रख दूंगी। ये पानी बॉयल होना शुरू हो गया है। अब ये 6 मिनट आपने अंडा रखना है, अगर तो आप थोड़ा नरम बीच में से पसंद करते हैं। 6 मिनट के बाद आपको मैं दोबारा दिखाती हूँ। ये 6 मिनट हो गए हैं। अब मैं चूल्हा बंद करके ये अंडे का छिलका उतार लेती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं इसका छिलका उतारने लगी हूँ। ये देखें कितने आराम से इसका छिलका उतर रहा है। ये काली मिर्च और नमक और ये अंडा। अब मैं काट के इसको दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें माशाल्लाह बेहतरीन अंडा बना है। ये जो खाने वाला बॉयल अंडा बेहतरीन। ये देखें, काली मिर्च और नमक जो को पसंद करे, उम्मीद है आपको ये मेरी पसंद आएगी। आप भी इसे मेथड से बनाएं तो इंशाल्लाह अंडा बहुत अच्छा बनेगा। अगर आपने थोड़ा सा और ज़्यादा करना है तो फिर 7 मिनट कर लें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें और अंडे की ट्राई ज़रूर करें। अल्लाह आपको अपने नेक इरादों में कामयाब करे।